सब खराब है ना। भाई नया बेरिंग कभी भी लगाए तो ऊपर से ना ग्रीस लगा देना चाहिए ना, क्योंकि इसमें कंपनी ना थोड़ा सा ही ग्रीस रख के देता है। तो ऊपर से लगाने में ही फ़ायदा है कि मतलब इसमें ग्रीस आ जाए, और किसी किसी में तो रहता भी नहीं है। काफी लोगों को नया जब भी लगाए बेरिंग चक्का में ऊपर से ग्रीस हल्का लगा देना। देखो ये कितना कम है इसमें। अगर वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दो, और वीडियो में जुड़े रहो।